मैं सब कलेक्टर साहब को और कमिश्नर साहब को ये लेटर देने के लिए आए हैं कि इससे पहले हमें स्पंदना में भी दे चुके हैं ये का ड्रेनेज का प्रॉब्लम और जो है शौचालय में भी दे चुके हैं कोई भी इसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं लेता आज ऐसी हालत हो गई है एक हरियों से भी नाबत्तर हालत हो गए हैं वहाँ पर ड्रेनेज बा, बाजुक जो है जानवर अजर शाम लिड़ते उधर मस्जिद है मस्जिद की भी कोई रेस्पांसिबिलिटी लेने के लिए राजी नहीं है ड्रेनेज का प्रॉब्लम है देखो फोटोज है हमारे पास अगर हम शेयर कर दें वो फोटोज़ भी तुम देख सकते इससे पहले हमारे मनोज रेड्डी ना आए थे उधर पे गड़पा गड़पा के लिए उन्होंने उनको उन्हों, उन्हों भी हमें बताया था कि ड्रेनेज प्रॉब्लम सीधा करो वो दो दिन चार दिन बोले आज तक वो काम कराए नहीं उनके उनके जो है लीडर्स को भी हमें बहुत बार रिक्वेस्ट करे पहले वो फौरन ये काम कराओ बोल के अभी तक उन्होंने भी कराने के लिए राजी नहीं है रमजान आ रहा है मुबारक महीना ड्रेनेज का प्रॉब्लम रहने की वजह से गंदगी रहने की वजह से लोगों को बहुत तकलीफ होती और पार्किंग के लिए मस्जिद के लिए बहुत तकलीफ होती है रिक्वेस्ट है जो भी यहाँ पर लीडर्स है कमिश्नर सर है और जो भी स्वच्छालय के लीडर्स है वहाँ के इंचार्जेस है या वाई के जो भी इंचार्जमेंट है फौरन इमीडिएटली तुम्हें दो दिन के अंदर आके वहाँ का प्रॉब्लम सॉल्व कर देना आज नहीं के एम एल ए सार से भी गुजारिश है मनोज रेड्डियाना से भी गुजारिश है कि इससे पहले भी हमने बोला था उनको और अब भी बोल रहे हैं कि आकर फौरन उस जो है ड्रेनेज प्रॉब्लम को सॉल्व करता अगर ड्रेनेज प्रॉब्लम सॉल्व नहीं आता मैं धरना बैठती हूँ ये, ये जो ये जो एरिया है कॉलेज का एरिया है आदुनी में फर्स्ट एस के डी कॉलोनी बोलते और उसके बाद एम आई जी कॉलोनी बोलते ये एम आई जी कॉलोनी के बैक साइड में ऐसा है सो ये प्रॉब्लम ये खेड़े से भी बहुत नाबत्तर है ये तुम्हें तो आगो चक्कर ले सकते हो मैं ऐसे ही एक टू चार लगा के बातें नहीं बोल रहा हूँ तुम्हें तो आकर देख को काम कर सकते मीडिया मीडिया अंदर की स्वागत ये रोज सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया तरफ ना मना सब कलेक्टर की स्पंदनो మన కలెక్టర్ గారికి ఒక విన్నపం చేయడం జరిగింది విషయం ఏమంటే రాబోయే అంటే రేపటిలో రేపు రంజాన్ మాసం స్టార్ట్ అవుతుండదు ముస్లింలకు పెద్ద పండగ లాంటిది ఇది పెద్ద పండగ ఇది దాదాపు ముప్పై రోజులుగా ఈ పండగ జరుపుకుంటాము అందుకే మేము వినతి పత్రం ఇచ్చినాము నీటి సమస్య కానీ అట్లాగే డ్రైనేజ్ సమస్య కానీ అట్లాగే కరెంట్ సమస్యలు కానీ అట్లాగే ఇంకా వేరే సెక్యూరిటీ సమస్యలు ఏమైనా ఉన్నా కూడా అలాంటిది ఏది లోపం లేపు ఉన్నట్లా చూసుకోవాలని మేము వినతి పత్రం ఇచ్చినాము సబ్ కలెక్టర్ ఆధునిక సబ్ కలెక్టర్ గారికి దయచేసి మీడియా ముఖంగా మేము తెలియజేస్తున్నాము ఇది కూడా అధికారులకు చేర్చే చేరేతగా చూడాలని ఆశిస్తున్నాము నా పేరు టిప్పు సుల్తాన్ ఎస్డిపిఐ कन्वीनर आदुल अस्सलाम वालेकुम आज जो है हम सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया की जानिब से यहाँ पे जॉइंट कलेक्टर साहब के पास एक मेमोरेंडम देने के लिए आए जिसमें जो है कल से यानी कि कल 12 तारीख से रमजान का महीना शुरू होने वाला है इसमें बहुत सारे जो गुजरे हुए रमजान में हमने बहुत सारे खामियों को देखा है जैसा कि करेंट की बारे बार कट होना और जो भी हमारे एरिया है मुस्लिम है वहाँ पे पानी का मसला बहुत प्रॉब्लम है तो वैसे मसलों को जो है कल से एक महीना तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना बोल के हम जो है सब कलेक्टर साहब को एक मेमोरेंडम दिए और जो है सब कलेक्टर साहब ने इमीडिएटली वीडियो कॉन्फ्रेंस में आकर हमारे जिम्मेदार एस डी पी के टीपू सुल्तान को जो है उन्होंने बात किया और हमारे को हामी दिए कि ये जो मेमोरेंडम है आधुनिक कमिश्नर को फॉरवर्ड करके इमीडिएटली वो प्रॉब्लम को सॉल्व करा दो बोले और दूसरी बात जो है वहाँ पे जब्बार मस्जिद एम कॉलोनी के बैक साइड में वहाँ पे जो है ड्रेनेज का मसला था वो ड्रेनेज का मसला भी कमिश्नर कलेक्टर साहब को हमें उनकी नोटिस में रखे है कमिश्नर साहब ने बोले कि इमीडिएटली इंशाल्लाह वो मसले को भी हल कर दूं बोल के हामी दिए हैं और हम उम्मीद भी करते हैं कि कमिश्नर कलेक्टर साहब जो है इमीडिएटली इस पे एक्शन लेके वहां का ड्रेनेज का जो भी मसला है उसे क्लीन कर दे बोल के हमसे उम्मीद है मेरा नाम सद्दाम हुसैन आदोनी लोग बहुत सारी तादाद में जो है मस्जिदों को नमाज को जाना रहता और कंटिन्यू जो है वजू खाने बहुत ज्यादा यूज होते हैं ऐसे पानी बहुत यूज होता है ऐसे वक्त पे तो हमें कमिश्नर साहब और हमारे कलेक्टर ज्वाइंट कलेक्टर साहब से ये गुजारिश करते हैं कि टाइम टू तो टाइम जो है पानी अच्छे तरीके से आधुनिक हर एरिया में छोड़ने की हम कमिश्नर साहब से गुजारिश करते हैं आज जो है हम आज जो है हम सब कलेक्टर साहब को यहाँ पर लेटर दिए हैं इससे पहले हम स्वच्छालय को भी बहुत बार हमें रिपोर्ट करे थे कंप्लेंट दिए थे कि वहाँ के ड्रेनेज प्रॉब्लम को सॉल्व करो बोल के जब्बार मस्जिद ये जी कॉलोनी के बैक साइड में है विजयनगर कॉलोनी बोल के वहाँ पर ड्रेनेज का बिल्कुल बिल्कुल खरीयों से भी नाबत्तर एरिया हो गया है वहाँ मस्जिद है और रमजान रहता ट्रैफिक प्रॉब्लम होता पार्किंग प्रॉब्लम होता बस यही कलेक्टर और कमिश्नर साहब से गुजारिश है कि वहाँ इमीडिएटली वो वो के ड्रेनेज को प्रॉब्लम सॉल्व करे बस यही कहने के लिए हम यहाँ पर आए नासिर हुसैन